Our today topic name is rational number, and this is in class 7th. So one rational number video I already uploaded, that was of 8th standard. So what new thing I did in this class, I took content from three books exercise I will sold here. So let's start. What we will do, first I will tell you what is the meaning of rational number in this video, then I will talk about how to add, how to subtract, how to multiply and division of rational number, then I will talk about properties of rational number. In exercise questions now, I consider or I refer three books, and the best of three books I consider in this video. I hope you will enjoy this. So let's start. Okay, now first thing is, I will start with the meaning. Before meaning of rational number, I will tell you the natural number meaning first. Basic most. The number starting with 1, or in other word, the other name of natural number is counting number. This is another name of natural number, right? So smallest natural number is 1, and if somebody asks you what is the biggest number, that does not exist, you will say. So after natural number, smallest is 1. 1.5 is not natural. Please make sure decimals number are not natural number. Okay. Now let's talk about whole number. There is only difference between whole number and natural number is 0. If we add 0 in natural number, the collection become whole number. And if somebody asks you what is the smallest whole number, the smallest whole number is 0. And what is the biggest whole number? Again, the answer is biggest whole number does not exist. So there is only difference between natural and whole number is 0 is there. Integer. I hope this chapter we have already done. So what is the meaning of integer? Negative number, 0 and positive number. See, in combination of these three, in tino ko combined karenge na, that is called integer. And neutral, 0 jo hota hai, uska koi sign nahi hota, wo neutral hota hai. I hope this you already know. So what is the smallest integer? Again, that I will say does not exist. Because we don't know the smallest integer. Does not exist, I will say. Right. Now, similarly, in case of biggest integer, again the same answer, does not exist. I hope yahan tak aapko clear hoga. Our next task is, what is the meaning of rational number, our chapter name? So let me explain this in detail. The number which we can express in P by Q form, or only condition is ki Q not equal to 0 hai. Aur jo P and Q hai na, ye dono integer hone chahiye. Right? Agar kisi bhi number ko hum P by Q form mein kar sakte hain, that is called rational number. For example, if I took here, 3 by 7, this is a rational number. Minus 1 by 8, this is also a rational number because it is in P by Q form. Question generally ask is 5 is a rational number? Answer is yes. Because if there is no denominator, then 1 is considered as the denominator. 0 is a rational number? Answer is yes, because 0 ke niche bhi 1 hota hai. So, I hope you are clear with the definition of rational number. Rational number, jo definition hai na, that comes from ratio. I hope ye aapne 6th standard mein padha hoga, ratio. Let me explain. Aapne ratio mein padha hoga 3 ratio 2. That I can write 3 by 2. I hope you recapitulate little bit. Now, let's talk about जो रेशनल नंबर होता है ना, उसके अपर पार्ट को आई कॉल न्यूमरेटर, एंड द डिनोमिनेटर पार्ट जो है वो होता है डाउन वाला. सो डाउन और डिनोमिनेटर, आई होप दिस इज द वे टू रिमेंबर. सो दिस इज न्यूमरेटर एंड दिस इज अ डिनोमिनेटर. नाउ दिस वेन डायग्राम विल एक्सप्लेन यू बेटर. सो व्हाट इज दिस वेन डायग्राम? इज वेन डायग्राम सेज कि भी ऑल नेचुरल नंबर आर होल नंबर. All natural mean the natural number we know starting with 1, 2, 3, dash, dash, dash. But 0 number agar add kar dete hain natural mein, to combination become whole number. Right? Aur whole number mein agar main negative add kar deta hun, minus 2, minus 1, then the collection become integer. And all these three comes under rational number. And in class 8, you will study what about irrational number. मैं अभी यहाँ पे थोड़ा सा बता दूँ, जिनके ऊपर ये cap होती है, वो irrational होते हैं.
And combination of rational and irrational, these both comes under real number. But our chapter name is rational, so we will stick to this only. When I start this chapter in class, now students say, sir, this is seems as a fraction. Don't you think that we are doing fraction chapter? I said, yes, you are right. So then what is the difference between the fraction and rational number? The answer is, rational number can be negative. Right? वो नेगेटिव हो सकता है बट फ्रैक्शन जो है वो ऑलवेज पॉजिटिव होगा. द फ्रैक्शन इज ऑलवेज पॉजिटिव. फॉर एग्जाम्पल 2/3 जो है वो फ्रैक्शन है बट -2/3 है वो ओनली रेशनल नंबर है. सो मीनिंग ऑफ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फ्रैक्शन? फ्रैक्शन का मीनिंग होता है पार्ट ऑफ द होल. आपका एक स्केयर है, आपको अगर इसको फोर पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, सो दिस पार्ट इज नोन एज 1/4. And you know, division of parts cannot be negative. So I hope this is clear to you. Rational number can be negative as well as positive. Both can be rational number. But what about the fraction? Fraction are always positive. I hope this is clear to you. Now let's go for the next one. After the definition of this, now the exercise question first and second. So these are the true and false. So let me start with the first question, that is every natural number is a rational number. I hope you are agree with me because humne abhi kara tha Venn diagram se. 0 is smallest rational number. Again the answer is false. First you pause the video, do it your own and then play. Now let's go for the third. Some rational number are not whole number. I think true. If somebody asks, reason though. देखिए माइनस का 1/2 है, सो -1/2 रेशनल है बट दिस इज नॉट होल नंबर. सो इट इज ट्रू. देर आर नो रेशनल नंबर विच इज नॉट ए फ्रैक्शन. ये कहता है कि ऑल रेशनल विच इज नॉट ए फ्रैक्शन. आंसर इज फॉल्स. क्वेश्चन इज अकॉर्डिंग टू दिस स्टेटमेंट देर इज नो रेशनल नंबर विच इज नॉट ए फ्रैक्शन. ये कह रहा है कि ऑल रेशनल आर फ्रैक्शन. आंसर इज फॉल्स. Now let's go for the next question. Question is, which of the following are positive rational number? See, positive से पहले मैं आपको एक बड़ा अच्छा बताता हूं. If denominator sign is with the numerator, if denominator sign is with the denominator, or is between these two, ये तीनों same है. All three are same. Agree? So the question arises where we will write. I think this is more appropriate. ये मैं आपको आगे बताऊंगा standard form में. This is more appropriate. Question ये है, हमें positive rational number बनाना है. तो positive बनाने के लिए मैं छोटा सा और explain कर देता हूं आपको. वो explanation ये है कि in case of positive, देखिए एक और चीज आपको बताता हूं. Minus ऊपर और minus नीचे होता है, ये cancel होके 2/3 positive बन जाता है. ठीक है? So this information I will use here. It is negative number or which of the positive? तो ये answer है, ये तो positive नहीं है. इस case में ये cancel हो जाएगा, तो answer आ गया this is 27/36 और ये answer लिख दोगे positive rational number है. I hope this is clear to you. ये आपको negative है ना, वो हमेशा ऊपर लिखना है. Now tell me is it positive? Answer is no. ये तो negative है, तो आप सीधा negative ही लिख दीजिए. हमसे पूछा गया था नेगेटिव है या पॉजिटिव है, तो आई विल राइट नेगेटिव. आई होप ये मैं आपको क्लास वर्क लिख देता हूं दोनों. इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन होगा. सो अगेन दिस इज नेगेटिव बट यू डू इट योर ओन. आई विल नॉट टेल यू. नाउ लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन. देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है ये. हाफ ईयरली में डेफिनेटली वी यूज टू गिव, तो मैं इंपॉर्टेंट में लिख देता हूं. क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि रिप्रेजेंट दिस ऑन नंबर लाइन. देखिए इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है. किसका? फर्स्ट वाले का और थर्ड वाले का. ये तो सेम नंबर लाइन पे भी आ सकते हैं, यानी कि इस एक नंबर लाइन पे मैं जो है वो फर्स्ट और थर्ड को ही कर सकता हूं. राइट नाउ बट ये जो बाकी जो क्वेश्चन है ना सेकंड वाला, इसके लिए मुझे अलग नंबर लाइन लेनी पड़ेगी क्योंकि इनका डिनोमिनेटर सेम होना चाहिए. करना कैसे? सबसे पहले मैंने जीरो है वो मिड में लिखा. दिस इज माई फर्स्ट स्टेप. Now denominator is 4. Please make sure you will start equal distances. This 1/4. This is keep on equal distances. 2/4. This is 3/4. This is
4 by 4 and if it is 4 by 4 write 1. I hope you are agree with me, 4 by 4 1 hota hai. Now it will be 5 by 4 and you can continue. Similarly, let's go to the left side. If you come to the left side, it will be minus 1 by 4. Next will be minus 2 by 4. Next will be minus 3 by 4. And I hope you are agree with me, next minus 4 by jo 4 hai, wo minus 1 hoga. Right? Fir after this, what will come? Minus 5 by 4. Then minus 6 by 4 and next will be minus 7 by 4 or minus 7 by 4 ke baad jo next number aata hai minus 8 by 4 that I can write minus 2. अब हमसे पूछा क्या गया था, हमसे पूछा गया था रिप्रेजेंट करना है हमें 3 by 4, ये करना है. सो 3 by 4 कहां पे, ये है, इसको एक बॉक्स में आप ऐड कर दोगे. नेक्स्ट पूछा गया था minus 7 by 4, इसको मैं एक बॉक्स में यहां पे ऐड कर दूंगा. आई होप मैंने दो क्वेश्चन एक ही नंबर लाइन पे करें. बट व्हाट अबाउट इन दिस केस, यहां क्या करेंगे, इस केस में हमें क्या करने का, जो जीरो लिया है ना हमने, उसमें जो मैं लूंगा आई होप यहां फर्स्ट होगा 1 by 8, राइट. इफ आई गो लेफ्ट साइड ये हो जाएगा माइनस 1 by 8 और यहां पे हो जाएगा माइनस 2 by 8. आई होप ये मैं आप पे मैं लेट मी लीव इट टू यू, ये आप खुद कर लेंगे. तो मैं इसको लिख देता हूं क्लास वर्क. नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 5. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेजोरिटी स्टूडेंट आस्क मी दिस इन क्लास. ये मेजोरिटी का डाउट होता है तो मैं इसको अच्छी तरह से समझाता हूं क्वेश्चन क्या है. क्वेश्चन ये है कि हमें निकालना है कि जो पी क्यू आर एस है, यानी कि पी की क्या वैल्यू है, क्यू की क्या वैल्यू है और यहां पे एस और आर की. सो व्हाट इज अ मेथड, स्टेप वन. देखिए सबसे पहले मैं आपसे यहां से पूछता हूं, स्टेप वन ये है कि यहां पे कितने पार्टीशन है, 1 2 3, यानी कि तीन पार्टीशन है. तो इस 2 को ना ऊपर नीचे 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं. यू गॉट माई वर्ड, मैं कह रहा हूं. मैंने क्या करा, ये जो 2 था इसको ऊपर और नीचे मैंने 3 से मल्टीप्लाई किया. सर 3 से क्यों किया, बिकॉज यहां 3 पार्टीशन है. तो ये क्या बन गया, ये बन गया 6 by 3 और यू आर एग्री विद मी कि ये 6 by 3 है. अब इसको भी मैं क्या करूंगा, ऊपर नीचे जो है वो 3 से मल्टीप्लाई करूंगा, क्योंकि मैंने यहां से भी 3 से किया ना. तो ये मेरा 3 और ये भी नीचे 3 हो गया. सो ये क्या बन गया, 9 by 3. आई होप 9 by 3 जो है वो 3 होता है. मुझे B मिल गया 9 by 3, मुझे A मिल गया 6 by 3. आप काउंटिंग शुरू करते हैं, 6 के बाद क्या आता है, 7. तो P की वैल्यू हो जाएगी 7 by 3, Q की वैल्यू क्या हो जाएगी, 8 by 3. तो मैं यहां पे लिख देता हूं P जो है वो हमारा है 7 by 3 और जो Q है वो हमारा है 8 by 3. एक और क्वेश्चन लेता हूं, जनरली बच्चे इसमें बहुत अटकते हैं तो मैं एक और इसको समझाता हूं ठीक से. सो लेट मी टेक दिस वन. देखिए यहां पे भी डिवीजन क्या है, 3 डिवीजन है. तो मैं क्या करूंगा, इसको मैं ऊपर नीचे 3 से मल्टीप्लाई कर दूंगा. तो ऊपर नीचे 3 से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया -6 by 3, राइट. आई होप यहां तक तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं. सिमिलरली इसको भी मैं क्या करूंगा, ऊपर नीचे जो है, क्योंकि 3 डिवीजन है तो ऊपर नीचे 3 से डिवाइड करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, -3 by 3. अब मैं देखिए -3 और -6 के बीच में कैसे लिखता हूं, ये जो नंबर है ना, लेट मी चेंज द इंक, आई होप दिस विल हेल्प मी, रेड ले लेता हूं. ये जो नंबर बनाया है ये मैंने -3 by 3 बनाया है, तो -3 के बाद ये क्या बनेगा, -4 by 3 और जो ये बनेगा ना वो बनेगा -5 by 3 और आप एग्री करोगे -2 बनेगा -6 by 3. ये तो ऑलरेडी -2 के बराबर है. तो मुझे यहां से R मिला -4 by 3 और जो S है वो मुझे मिला -5 by 3. आई होप यू आर एग्री विद मी. इफ देर आर मोर डिवीजन, अगर यहां 4 डिवीजन होते तो हम ऊपर नीचे 4 से डिवाइड करते, राइट. सो लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर. ओके बिफोर आई राइट नेक्स्ट क्वेश्चन, आई थिंक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कम्स. व्हाट इज अ कंसेप्ट, लेट मी एक्सप्लेन फर्स्ट. इक्विवेलेंट रेशनल नंबर, आपने ना इक्विवेलेंट रेशनल नंबर की तरह ही आपने पढ़ा होगा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड इक्विवेलेंट, का मीनिंग होता है इक्वल. लेट मी एक्सप्लेन, इक्विवेलेंट मीनिंग इक्वल. 1 by 2 है
If I write 1 by 2, if I write 5 by 10, if I write 6 by 12, all these three racial number are equal. Why I'm saying equal? Because the lowest home is the same. 6 1 ja, 6 2 ja, it is 1 by 2. 5 1 ja, 5 2 ja, it is again 1 by 2. So equivalent mean equal. If any word starting with EQ prefix, uska meaning equal hota hai. आपने सुना होगा इक्वेटर, इक्विलिब्रियम, आई होप. अब मैं पहले यह समझा देता हूं आपको. सो क्वेश्चन इज माइनस टू बाई थ्री है, इसके दो रेशनल नंबर लिखने इक्विलेंट होने चाहिए. सो व्हाट इज अ मेथड, मैं दो एरो बना देता हूं. देखिए आपको सेम नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है. इफ आई मल्टीप्लाई बाई, यहां पे मैं 5 से कर रहा हूं, तो आपको नीचे वाले को भी 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और हमारा आंसर आ गया -10/35. So this is one rational number equal to this. अच्छा, not necessary कि 5 से करो. You can multiply by any number. मैं एक काम करता हूँ, -2/7 जो है, इसको 2 से multiply करता हूँ. ऊपर भी मैंने 2 से किया और balance करने के लिए नीचे भी 2 से. So answer is -4/14. I hope this is clear to you. Condition is only one condition कि same number should be there. एक और ले लेते हैं, इस केस में करते हैं. अच्छा, we can divide also. पहला स्टेप पता है क्या, यहां पे पहला स्टेप है जो नेगेटिव साइन है ना वो ऊपर बनाते हैं. सो दिस इज अ फर्स्ट स्टेप, राइट. अब क्या करेंगे, मैं इसको इंक ले लेता हूं, ब्लैक इंक ले लेता हूं, सो आपको कंफ्यूजन ना हो. मुझे दो रेशनल नंबर लिखने हैं, तो एक एरो ऊपर बनाता हूं, एक नीचे. -5/3 को इफ आई मल्टीप्लाई विद द 2, सबसे इजी 2 से होता है, सो मेरा रेशनल नंबर इक्विवेलेंट आ गया -10/6, राइट. मुझे अगर -5/3 जो है इसको अगर मैं 4 से भी मल्टीप्लाई कर देता हूं ऊपर नीचे, तो मेरा एक रेशनल नंबर आ गया -20/12. इन दिस वे आई कैन राइट मैनी. मैंने 2 लिखे हैं, यू कैन राइट 4, यू कैन राइट 10, इट्स अप टू यू, दैट डिपेंड अपॉन द क्वेश्चन टू क्वेश्चन. ओके, सो लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन. क्वेश्चन अगला क्या है, कहता है विच ऑफ द फॉलोइंग रिप्रेजेंट द सेम रेशनल नंबर. ये इक्विवेलेंट की ही बात कर रहे हैं, ये हमसे पूछ रहा है कि इनमें से विच वन आर इक्विवेलेंट. ये देखते हैं, एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, कभी इक्वल हो सकते हैं कि आपको बिना कुछ करे आंसर लिख दो, नो दिस इज नॉट इक्विवेलेंट, ये हो ही नहीं सकता. यहां देखते हैं, सबसे पहला काम है लोवेस्ट होम में कर लीजिए. देखिए ये 4 से डिवाइड हो रहा है, 4 जा 4 5 जा, तो -4/5 आई थिंक लोवेस्ट होम ऑफ दिस. अब नेगेटिव इस केस में भी अगर मैं डिवाइड करता हूं 5 से, तो 5 4 जा और 5 5 जा, और नेगेटिव जो साइन है ना वो हमेशा लगता है ऊपर, तो ये भी -4/5 आया. सो आपसे पूछा गया था आर दीज टू इक्वल, योर आंसर विल बी यस दीज टू आर इक्वल. आई होप देर इज नो प्रॉब्लम इन दिस. लेट्स सी इन दिस केस ऑल्सो, नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा, सो व्हाट इज लेफ्ट 2/3, एंड वी आर हैविंग सेकंड नंबर इज ऑल्सो इक्वल टू 2/3, सो दीज टू आर इक्वल, इक्विवेलेंट और इक्वल, आंसर इज येस. सो देर आर 1 नो एंड 2 इज येस. सो लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन. दिस इज द 7th इंपॉर्टेंट पॉइंट एंड आई थिंक यू विल एंजॉय दिस. व्हाट इज अ स्टेटमेंट, स्टेटमेंट इज स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखिए. देखिए स्टैंडर्ड फॉर्म पूछे, सिंपलेस्ट फॉर्म पूछे, लोवेस्ट फॉर्म पूछे, इज द सेम थिंग. सो व्हाट यू हैव टू डू, स्टैंडर्ड फॉर्म कहती है कि नेगेटिव जो साइन है ना वो हमेशा न्यूमरेटर के साथ होना चाहिए. लेट मी एक्सप्लेन व्हाट इज दिस मीनिंग. ये कह रहा है कि 8/-3 है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, -8/3 जो है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है. ओके, सो नेगेटिव नंबर विल ऑलवेज बी विद द न्यूमरेटर. सेकेंड कंडीशन क्या होनी चाहिए, लोवेस्ट फॉर्म होना चाहिए, फर्दर हम उसको कट नहीं कर पाए. इस केस में देखिए, देखिए नेगेटिव तो ऊपर है लेकिन लोवेस्ट फॉर्म में नहीं है, कट करते हैं. ये कैंसिल हो रहा है 4 से, 2 से, 2 4 जा और 2 3 जा, सो मेरा आंसर है -4/3 है, दिस इज इन स्टैंडर्ड फॉर्म. हमसे सिंपलेस्ट फॉर्म पूछा था, सो दिस इज आंसर. आई होप यू विल डू रिमेनिंग वन. द ओनली कंडीशन इज कि नेगेटिव साइन जो है वो ऊपर होना चाहिए और लोवेस्ट होम में होना चाहिए. सो दीज टू आर योर क्लास वर्क. लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज कंपेरिजन ऑफ रेशनल नंबर. आई थिंक द मोस्ट इंपॉर्टेंट आई विल से, एंड दिस इज माई फेवरेट वन. सी कंपेरिजन मीन विच वन इज ग्रेटर, राइट. लेट मी टेक 3 केसेस.
What is the meaning of three cases? When same denominator is there, now it's very easy to tell. Denominator same hai, so that depend upon numerator. If numerator, the one number greater your numerator, the that rational number will be the greater. Okay. आप बोलोगे सर हाउ, फॉर एग्जाम्पल 8 और 9 में विच वन इज ग्रेटर, 9 क्यों 9 बड़ा है, क्योंकि इसका डिनोमिनेटर सेम है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम होता है, सो इट्स वेरी इजी टू टेल. बट द क्वेश्चन अराइज कि सर न्यूमरेटर सेम हो जाए डिनोमिनेटर नहीं, उस केस में कोई ट्रिक है? यस ट्रिक है. देखिए आप मुझे बताइए, अगर मैं आपसे पूछू 1/2 और 1/4 में कौन सा ग्रेटर है, आपको एक ट्रिक बताता हूं, आंसर है 1/2. जिसका डिनोमिनेटर छोटा होता है वो कंप्लीट रेशनल नंबर बड़ा होता है. मैंने एक रोटी है एक 2 लोगों में डिवाइड की और 1 रोटी 4 लोगों में डिवाइड की, तो आप खुद बताइए 1 चपाती इज डिवाइडेड इनटू 2 और 1 चपाती इज डिवाइडेड इनटू 4, सो इन दोनों में से दिस पोर्शन इज ग्रेटर एज कंपेयर टू दिस पोर्शन. ये रेशनल नंबर की तरह आ रहा है आपको. आई होप यू आर क्लियर. यहां पे इस केस में कौन सा, जो जिसका छोटा होता है, 6 छोटा है तो ये आंसर आ जाएगा. बट ये हमारा सिलेबस का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, मिक्स टाइप, कि ना तो न्यूमरेटर सेम है ना डिनोमिनेटर सेम है, इन दैट केस व्हाट टू डू. आई होप मैक्सिमम स्टूडेंट नो इन 6th स्टैंडर्ड व्हाट दे डिड. पहला स्टेप है डिनोमिनेटर सेम किया जाए. डिनोमिनेटर कैसे सेम किया जाए, एक ऐसा नंबर ढूंढे जो तीनों की टेबल में आए, मीन एलसीएम की बात कर रहा हूं मैं. सो एलसीएम ऑफ 4, 2 और 6, आंसर इज इनका जो एलसीएम है वो 12 आता है. एलसीएम होता है द नंबर विच कम्स इन दीज 3 नंबर टेबल. सो व्हाट आई विल डू, मैं पहले इसको 12 बनाऊंगा. तो 12 कैसे बनाऊंगा, ऊपर भी 3 से मल्टीप्लाई, ऊपर नीचे 3 से मल्टीप्लाई करूंगा. मैं इनको 3 कॉलम में डिवाइड कर लेता हूं, दैट विल बी इजी. सो ये हो जाएगा 9/12. आई थिंक दिस कन्वर्ट इनटू दिस. मुझे इसको भी 12 बनाना है तो इसको भी मैं 6 ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, दिस इज 42/12. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. इसको 12 बनाना है तो ऊपर नीचे सेम 2 से मल्टीप्लाई करो. मेक श्योर दोनों 2 होने चाहिए, जनरली बच्चे 1 2 लिखते हैं वो रॉन्ग होगा. ये होगा 2/12. व्हेन द डिनोमिनेटर इज सेम, आई होप यू नो, ये बड़ा इजी हो गया. ये बताइए सबसे, अगर मैं आपसे यहां पे डिसेंडिंग ऑर्डर पूछता हूं, आई होप डिसेंडिंग ऑर्डर मेरी नेक्स्ट स्लाइड का जो है वो यही है, लेकिन डिसेंडिंग ऑर्डर अगर मैं आपसे पूछूं तो सबसे बड़ा 42 है, तो मेरा यहां पे आंसर हो जाएगा 42/12 जो है ये सबसे बड़ा है. फिर है 9/12 हो जाएगा एंड सेकेंड थर्ड नंबर पे 2/12 हो जाएगा. एंड राइट द ओरिजिनल वन, 42 किसकी रिप्रेजेंटेशन, 7/2 की, सो आपको 7/2 लिखना है. 9/2 किसकी थी, 3/4, सो 3/4 यू हैव टू राइट. एंड 2/12 किसका था, 1/6. आई होप यू नो हाउ टू कंपेयर रेशनल नंबर. दिस इज सेम एज द फ्रैक्शन, द ओनली पार्ट इज नेगेटिव नंबर कम्स. सो लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन. सो दिस आई ऑलरेडी डिस्कस विद यू, ओनली वन पार्ट आई विल से, विच वन इज ग्रेटर. See in these, this is positive one, this is negative one. So no need to make denominator same. I think positive are greater, simply you will write. But in this case, मुझे denominator same करना पड़ेगा. How will I say? ये जो है -4/5, I will multiply above and below. इसको मैं LCM इन दो, देखिए 5 and 7 का जो LCM है ना, वो LCM होता है 35. तो मुझे 35 बनाने के लिए इसको मल्टीप्लाई किया, सो इट बिकम -28/35, राइट. सो व्हाटएवर इन दिस केस, मुझे यहां पे ये जो -5/7 है इसको 35 बनाना है, तो सेम 5 से मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूंगा, सो व्हाट विल बिकम -25/35. इफ डिनोमिनेटर इज सेम, नाउ द क्वेश्चन अराइज, न्यूमरेटर देखिए, माइनस का 25 और -28 में -25 इज ग्रेटर, सो दिस रेशनल नंबर इज ग्रेटर, सो आई विल पुट सिंबल लाइक दिस. ओके, सो दीज 2 क्वेश्चन विल बी योर क्लास वर्क और होमवर्क. जस्ट मेक श्योर ये नेगेटिव है, ये आपको क्या करना है, स्टार्ट करते ही आपको ऊपर ले लेना है, ये आपको ज्यादा स्टैंडर्ड फॉर्म में बना लेना है आपको. नेक्स्ट करते हैं, ascending and descending, I think the most important question of half yearly exam, maximum time half yearly or annual mein hota hai. So this I have already discussed, so let me give one more chance how to do. Ye main le leta hun, ye kisi bhi ek part ko. When there is same denominator tab to koi issue hai hi nahi,
बट ये मैं ले लेता हूं क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर डिफरेंट है. सबसे पहला स्टेप है कि भाई 7, 2 और 4 एलसीएम निकालना है, ऐसा नंबर जो इनकी टेबल में आए, तो आंसर है 28, राइट. अब मुझे इसको 28 बनाना है, सो व्हाट आई विल डू, मैं -3/7 को ना ऊपर और नीचे 4 से मल्टीप्लाई करूंगा, सो ये विकल्प हो गया -12/28. आई होप दिस इज क्लियर. नाउ मेरा क्वेश्चन है -3/2 का बनाते हैं. -3/2 को 28 कैसे बनेगा, इफ आई मल्टीप्लाई बाई 14 बिलो एंड 14 अबव, सो दिस इज -42/28. ये भी डिनोमिनेटर सेम हो गया 28. नाउ माई लास्ट नंबर लेफ्ट इज -3/4, सो आई हैव टू मेक द डिनोमिनेटर 28, सो आई विल मल्टीप्लाई अबव एंड बिलो विद द 7, सो आंसर इज -21/28. द क्वेश्चन इज हमें करना क्या था, हमें करना था इस क्वेश्चन में असेंडिंग या डिसेंडिंग में से असेंडिंग था. देखिए असेंडिंग होता है छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर सबसे बड़ा. तो सबसे छोटा इसमें क्या होगा, नेगेटिव नंबर के केस में तो ये होगा, तो -42 जो 28 है ये सबसे छोटा होगा. उसके बाद क्या हो जाएगा, -21/28 ये उसके बाद आएगा. नाउ थर्ड नंबर पे क्या आ जाएगा, -12/28. नाउ ओरिजिनली यू हैव टू राइट -42 किससे आया था, -3/2 से, सो आपको ये यहां पे लिखना है -3/2, राइट. -21 कहां से आया था, -3/7 से, सो ओरिजिनल क्वेश्चन यू हैव टू राइट -3/7 एंड -21, सो यू हैव टू राइट -3/4. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. दीज टू क्वेश्चन लेट मी राइट होमवर्क. ओके नाउ आई विल गो फर्दर. दिस इज आवर 10th इंपॉर्टेंट पॉइंट एंड दिस इज हाउ टू एड, हाउ टू सब्ट्रैक्ट रेशनल नंबर. ओके आई थिंक द सेम पार्ट इज व्हेन देयर इज अ सेम डिनोमिनेटर ना आवर एडिशन बिकम इजी, बट यहां पे डिनोमिनेटर सेम नहीं है. सो पहला जो स्टेप है वो है डिनोमिनेटर सेम बनाना. व्हाट इज एलसीएम ऑफ 3 एंड 5, सो एलसीएम ऑफ 3 एंड 5 इज 15, सो मैं 15 बनाऊंगा इसको. सो कैसे बनाऊंगा, आई विल मल्टीप्लाई विद 5 एंड अबव एंड बिलो, राइट. इन दिस केस मुझे अगर 15 बनाना है तो व्हाट आई विल डू, ये जो 5 है अगर इसको मैं 3 से अबव एंड 5 बिलो मल्टीप्लाई कर देता हूं, दिस ऑल्सो बिकम 15, सो माई फाइनल आंसर इज 25/15+9/15. एंड वंस डिनोमिनेटर इज सेम ना, सो टास्क बिकम इजी. व्हाट यू हैव टू डू, सेम डिनोमिनेटर यू विल राइट और 25 और यहां से 9 जो है यू विल एड दीज टू, सो 25+9 एंड योर आंसर विल बी 34/15. इफ यू राइट इन मिक्स दैट्स ऑल्सो, सो यहां तक आप लिख दे तो दिस इज ऑल्सो करेक्ट. वॉट अबाउट इन दिस केस, देर आर 3 नंबर. द स्टेप 1 इज ओपन द ब्रैकेट. आई होप बोर्ड मास रूल आपको याद है. सो वेन आई विल ओपन द ब्रैकेट इट विल बिकम -11/4 और दिस इज 2/3. सो माई नेक्स्ट स्टेप इज डिनोमिनेटर तीनों का सेम बनाना है. सो वॉट इज एलसीएम ऑफ 4 एंड 3, सो एलसीएम पार्ट इज 12. सो मुझे 12 बनाना है, सो दिस पार्ट आई हैव टू मेक 12. सो व्हाट आई विल डू, मैं मल्टीप्लाई करूंगा 3 से. सो मुझे 5 × 3 और 4 × 3, पहला नंबर 12 बन गया. नाउ इन दिस केस ऑल्सो आई होप यू आर एग्री विद मी, मैं यहां पर भी 3 से ही करूंगा, बिलो एंड अबव आई एम राइटिंग 3. बट इन दिस केस द क्वेश्चन इज मुझे यहां पे 12 बनाना है, सो व्हाट आई विल डू, आई विल मल्टीप्लाई विद द 4 अबव एंड बिलो, राइट. सो दिस बिकम 15/12 -33/12 +8/12. सो ऑल 3 डिनोमिनेटर आर सेम, सो दिस बिकम वेजी टू मी. व्हाट आई विल डू, आई विल एड ओनली न्यूमरेटर. सो ऑन सिंप्लीफिकेशन देखिए, मैं नंबर पॉजिटिव वाला 15 और जो 8 है वो होता है 23. 23 माइनस ये करेंगे तो माइनस का 10 और 12 आंसर आ गया. सिंपलेस्ट फॉर्म में आपको आंसर लिखना है तो 5/6 इज द सिंपलेस्ट फॉर्म. आई होप देर इज नो डिफरेंस, नो प्रॉब्लम इन एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन. बट यू नो व्हाट इज माय फेवरेट वन, माय फेवरेट इज मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन. वाई, बिकॉज दिस इज मोर सिंपलर, देर इज नो एलसीएम हियर. करना क्या है,
ऊपर ऊपर वालों को मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए पहले तो कट हो ही नहीं रहा ऊपर नीचे, सो मल्टीप्लाई 9 इंटू 7 माइनस 63, 2 इंटू 4 दैट इज 8, सो दिस इज द आंसर। बट द क्वेश्चन अराइज हियर कि सर इफ इट इज 8 बाई 7 और इट इज 3 बाई 2 देन ऑल्सो वी विल कट। देखिए पहला स्टेप है अगर कट होता है तो कट करिए, 2 वन जा एंड 2 फोर जा, सो मैंने कट करा, सो 3 फोर जा 12 आया और 7 इंटू 1 7 आया, सो दिस इज आंसर। इफ डायगनली कटिंग इज पॉसिबल, आई होप यू आर एग्री विद मी, डायगनली जो है वो कटिंग पॉसिबल है। नाउ डिविजन पार्ट, सो डिविजन पार्ट इज आई थिंक यू अगेन इफ यू अंडरस्टैंड द मल्टीप्लीकेशन देन यू विल एंजॉय। व्हाट यू हैव टू डू, यहां डिनोमिनेटर नहीं है तो 1 होता है, तो ओनली स्टेप इज द मोमेंट डिविजन विल कन्वर्ट इन टू मल्टीप्लीकेशन, ये जो नंबर है इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा 3/2। ओके नाउ दिस बिकम मल्टीप्लीकेशन, सो कट हो रहा है क्या, बिल्कुल कट हो रहा है, 2 वन जा 2 टू जा, तो यहां माइनस 2 आया, तो माइनस 2 ऊपर है और 3 है नीचे 1 है, आंसर इज माइनस 6। लेट्स डू वन मोर क्वेश्चन ऑल्सो। इन दिस केस व्हाट यू विल डू, द स्टेप 1 इज, पहला जो स्टेप है वो है मल्टीप्लाई साइन बनाओ। कैसे बनेगा, द मोमेंट यू विल चेंज दिस इनटू मल्टीप्लाई द नेक्स्ट नंबर विल गेट रेसिप्रोकल, ये 4/3 बन जाएगा। ओग्री, अब 4/3 बनने के बाद आप कैंसिल हो रहा है क्या, यस 4 वन जा एंड 4 टू जा, सो ऊपर ऊपर वालों को मल्टीप्लाई किया तो माइनस 1, नीचे नीचे वालों को मल्टीप्लाई किया तो 6, सो माइनस 1/6 इज द आंसर। I hope this is clear to you. Now let's go for the next slide. And our next slide is absolute value. This is a note in NCERT book. ये मैंने दूसरी बुक से लिया है. Another name is modulus. ये जो दो डंडे होते हैं ना, these two डंडे are called the modulus value. Higher class में you will study. So what is the meaning is? Absolute value. देखिए negative minus 3 का absolute value हो जाएगा plus का 3. Okay? And if question आए सर अगर 5 का एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगा, आंसर इज 5 ओनली। दिस इज वी टेक व्हेन वी टॉक अबाउट लेंथ, लेंथ कैन नेवर बी नेगेटिव ना, सो वी ऑलवेज फाइंड एब्सोल्यूट वैल्यू। आपको क्या करना है, माइनस 5/7 का एब्सोल्यूट वैल्यू जो है वो हो जाएगा 5/7, दिस इज फॉर मी। इसको जो है माइनस का जो है ये साइन ये पॉजिटिव बन जाएगा और आंसर हो जाएगा 4/3। ये तो ऑलरेडी अगर आप देखो सर आप बोलोगे सर इसका बताओ, तो पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं, 9/13 आया। अब 9/13 आने के बाद इसको हम 9/13 की एब्सोल्यूट वैल्यू निकालेंगे, सो दिस बिकम पॉजिटिव ओनली, पॉजिटिव की एब्सोल्यूट वैल्यू पॉजिटिव ही रहेगी। देखिए ये केस में देखते हैं, ये जो 5/8 है ना इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू हमें निकालनी है तो वो सेम 5/8 ही रहेगी। आई होप दिस इज क्लियर टू यू। नाउ लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट स्लाइड, this is our 13th number slide and I will give most important point. Question is ki write 5 rational number between these two. Question arise hota hai sir how many are there, answer is in dono ke beech mein infinite rational number are there. Question hai ki sir how infinite, see the on number line if this is minus 1 and this is 0, so if I say ki how many ration dots are there, infinite dots are there, to infinite ek dot hai wo ek rational number represent karta hai, so infinite rational number honge, correct. ab nikalna kaise wo aapko samjhata hu, main koi bhi ek le leta hu, I think let me take fourth part le leta hu, so fourth part jo hai wo hai 1/2 aur yahan pe 2/3. pehla step hai denominator same karna, सो डिनोमिनेटर सेम कैसे करेंगे, इन दोनों का एलसीएम क्या है, इन दोनों का एलसीएम जो है ना वो है 6, एलसीएम ऑफ मैंने 2 और 3 का एलसीएम निकाला और 6 आया, तो मैं इसको 6 बनाने के लिए 3 से मल्टीप्लाई करूंगा ऊपर नीचे, राइट, सो ये बन गया 3/6, राइट। यहां पे भी मैं 6 बनाना है तो ऊपर नीचे 2 से मल्टीप्लाई करूंगा क्योंकि 2 3 6 होता है, ये बन गया 4/6। बट द क्वेश्चन इज सेम डिनोमिनेटर हो गया बट 3 और 4 के बीच में ना हमारे गैप नहीं है। नाउ टू क्रिएट गैप,
देखिए हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, अगर गैप नहीं हो, टू क्रिएट गैप मैं किसी नंबर से मल्टीप्लाई करूंगा, यहां पे मैं 10 से मल्टीप्लाई करूंगा क्योंकि 10 से मल्टीप्लाई करना इजी होता है. सो व्हाट आई विल डू, मैं ऊपर और नीचे 10 से मल्टीप्लाई किया तो ये जो नंबर है मेरा बन गया 30/60. एग्री? सो दिस इज माई फर्स्ट वन. इसको भी मैंने 10 से करा, इसको भी 10 से करा तो ये जो नंबर बन गया 40/60. नाउ ये गैप बन गया, देखिए 60 तो सेम है, अब मैं लिख सकता हूं इनके बीच में 31/60. हाउ मेनी आई हैव टू राइट, मुझे 5 लिखने हैं. सो 32/60 दो हो गए. नाउ आफ्टर दैट 33/60 एंड 34/60 एंड 35/60. ओके, आई कैन राइट मैक्सिमम मैनी, बट क्वेश्चन इज कि सर आपने 10 से क्यों किया, वी कैन मल्टीप्लाई विद 5 ऑल्सो, दैट विल ऑल्सो बी द करेक्ट वन. दीज इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 होगा, इसके नीचे भी 1 होगा, इसके नीचे भी 1 है, इसके नीचे भी 1 है. सो दीज 3 क्वेश्चन आई एम राइटिंग क्लास वर्क. इफ यू अंडरस्टैंड यू कैन इजिली डू. ओके, सो लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट वन. आवर नेक्स्ट स्लाइड इज, दिस इज आई थिंक सेकेंड लास्ट स्लाइड, मीनिंग ऑफ एडिटिव. देखिए आई ऑल्सो आस्क इन क्लास, मैक्सिमम स्टूडेंट कंफ्यूज, सो लेट मी मेक इट मोर इजियर. एडिटिव इनवर्स, एडिटिव का मीनिंग होता है एड करें और इनवर्स का मीनिंग होता है अपोजिट. आई होप ठीक है, अब मीनिंग आपको क्लियर है तो लेट मी आस्क, 3 में क्या एड करें कि 0 आए, क्वेश्चन ये है आपका. 3 में क्या एड करें कि 0 आए, माई क्वेश्चन टू यू इज, तो आप झट से कहोगे कि सर -3. सो एडिटिव इनवर्स जो है ना, 3 का एडिटिव इनवर्स जो है वो -3 आ गया. अब मैं आपसे पूछता हूं, -2/7 है, उसमें हम क्या एड करें कि 0 आ जाए, तो आप बोलोगे सर -2/7 है, इसका हो जाएगा 2/7 करिए, राइट? तो माइनस जो 2/7 था, इसका एडिटिव इनवर्स जो बना है वो बना है 2/7. आपने नोट करा, ये सिर्फ साइन चेंज हो रहा है. यू आर एग्री विद मी, यानी कि साइन चेंज करना है. अगर कोई आपको 8 का पूछे, आप लिखोगे -8 होता है उसका. अगर कोई पूछे -7 का, आप लिख दोगे 7 होता है. अगर कोई पूछे -1/2 का एडिटिव इनवर्स, तो आप लिख दोगे +1/2. सो एडिटिव इनवर्स होता है वो नंबर जो ऐड करने पर 0 आंसर आए, राइट? अब इसी तरह के मिली जुली एक टर्म है सिमिलर, एडिटिव आइडेंटिटी. देखिए एडिटिव का मीनिंग होता है क्या ऐड करें, राइट? आइडेंटिटी होती है योर पहचान, मीन ऐसा नंबर बताओ जो आपकी पहचान चेंज नहीं हो. 7 में मैं क्या ऐड करूं जिससे कि 7 ही रहे, चेंज ही नहीं हो, तो आप आंसर होगा 0. तो इसका एडिटिव आइडेंटिटी है वो मैथ्स में 0 है. नेगेटिव नंबर की भी 0 है. -3 में क्या ऐड करें कि -3 उसकी पहचान बदले ही नहीं, सेम रहे, तो आंसर होगा 0. सो एडिटिव आइडेंटिटी फॉर रेशनल नंबर इज 0. आई होप दिस इज क्लियर. बट इसी तरह एक वर्ड आता है मल्टीप्लिकेटिव यूनिवर्स, इसका क्वेश्चन आता है, लेट मी राइट इट मोस्ट इंपॉर्टेंट, बट इसका दूसरा नाम है रेसिप्रोकल. जब भी मैं रेसिप्रोकल बोलता हूं बच्चे इंजॉय करते हैं, सर ये तो हमें आता है. मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब क्या, मल्टीप्लिकेटिव मतलब क्या मल्टीप्लाई करें, इनवर्स का मीनिंग अपोजिट, राइट? सो मैं आपसे पूछता हूं कि भाई 7 को किससे मल्टीप्लाई करें कि 1 आए. यहां पे मैं आपसे पूछूं 7 को किससे मल्टीप्लाई करें कि 1 आए, तो ये आपको आंसर है कि इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, तो 1/7 इसका रेसिप्रोकल होगा. ओके, आई होप ये आपको क्लियर हुआ मैं क्या कहना चाहता हूं. रेसिप्रोकल निकालना है कैसे, अगर आपको कोई 2/3 का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा 3/2, और -8/7 का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, -7/8. नेगेटिव तो वही रहेगा, सिर्फ 8/7 का 7/8 हो जाएगा. एक गलती करते हैं बच्चे, ये मत लिख देना 3 का रेसिप्रोकल, जनरली बच्चे लिख देते हैं सर 3 का 1/3 है. इक्वल टू नहीं लगाना आपको, इन प्लेस ऑफ इक्वल टू ना आप एरो लगा दो, जैसे मैंने एरो लगा रहे हो. आई होप दिस इज अ मिस्टेक जनरली स्टूडेंट डू. दिस इज क्लियर. सो 3 का मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, 1/3, और इन सिंपल लैंग्वेज से कि रेसिप्रोकल पूछ रहा है आपसे. अब वैसी टर्म है मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी. देखिए आपको यहां पे एडिटिव आइडेंटिटी था ना,
क्या मल्टीप्लाई करें कि पहचान चेंज नहीं हो? थ्री को मैं किससे मल्टीप्लाई करूं कि थ्री ही आए? तो आपका आंसर हो जाएगा वन. सो मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी वन है. माइनस एट बाई सेवन को मैं किससे मल्टीप्लाई करूं कि माइनस एट बाई सेवन ही रहे? सो आंसर इज वन. सो मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी वन ही रहेगी इन मैथ्स. फॉर रेशनल नंबर आई थिंक मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी जो है वो वन है. दिस इज क्लियर टू यू? नाउ लेट्स गो फॉर आवर वीडियो का एंड. आने से पहले एक दो क्वेश्चंस कर लेते हैं, और तो क्वेश्चन जो है वो क्या है वो देख लेते हैं. कहता है एडिटिव इनवर्स निकालिए. देखिए थोड़ी देर पहले ही करा है. 1 बाई सिक्स का एडिटिव इनवर्स, साइन चेंज कर रहे हैं, माइनस 1 बाई सिक्स, राइट. 9 का एडिटिव इनवर्स, माइनस 9, और माइनस ये आपको छोड़ देता हूं, माइनस 2 बाई 7 जो है उसका एडिटिव इनवर्स हो जाएगा प्लस का 2 बाई 7. यहां पे क्या करना है, हमें रेसिप्रोकल के लिए कह रहा है. मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स का मीनिंग रेसिप्रोकल. आई होप यू अग्री. 3 का जो रेसिप्रोकल है वो हो जाएगा 1 बाई 3, और माइनस 4 का क्या हो जाएगा, माइनस 1 बाई 4. आई होप, और इसका क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल, 3 बाई 7. जनरली आप अगर ऐसा लिखते हो तो और भी बढ़िया है, यानी कि दिस इज द बेस्ट वे. इससे आपको क्रॉस चेक हो जाता है कि भाई मल्टीप्लाई करने पे 1 आ रहा है नहीं. आई होप दिस इज क्लियर. एंड आवर वीडियो लास्ट पॉइंट इज, दिस इज द लास्ट एक्सरसाइज आई थिंक इन बुक ऑल्सो, डेसिमल रिप्रेजेंटेशन ऑफ रेशनल नंबर, राइट. सो व्हेन रेशनल नंबर इज कन्वर्टेड इनटू डेसिमल, देर आर टू पॉसिबिलिटी. दो पॉसिबिलिटी क्या बनती है कि डेसिमल या तो टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग होगा. सर व्हाट इज द डिफरेंस? टर्मिनेटिंग डेसिमल का मतलब होता है टू एंड, राइट. कैसे? 7 5 by 5 का डेसिमल मुझे बनाना है ना, तो 7 को मैं अगर 5 यानी कि 7 5 को 7 से डिवाइड करूंगा, 5 1 5 और ये 2 बचा, और यहां डेसिमल लगा दिया, 0 है ये, 0 नीचे आया तो 1.4. देखिए ये टर्मिनेट जो है कर गया, यानी कि आंसर आ गया, एंड आ गया. 1.4 इसका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है. 9 by 2 का भी है, वो आप 9 को अगर 2 से डिवाइड करते हो तो इसको डिवाइड करने पे आएगा 2 4 8, 1 आया. अब डेसिमल लगाया तो यहां पे भी डेसिमल है, क्वेश्चन में 0 इधर है, इसको नीचे उतारा तो 2 5 10, यानी कि डेसिमल 4.5 जो है इसका डेसिमल रिप्रेजेंटेशन है. ये टर्मिनेट कर रहा है आंसर. टर्मिनेट का मतलब है रिमाइंडर 0, बट इस केस में रिमाइंडर 0 नहीं आता नॉन टर्मिनेटिंग में. आप डिवाइड कीजिए, अगर मैं 10 को डिवाइड करने बैठ जाता हूं, 3 3 9, ओके 1 इज लेफ्ट. अब डेसिमल के बाद मैंने 0 लिया, अगेन 3 3 जा, और ये कंटिन्यूसली चलता रहता है. आप यहां पे करोगे ना 3.3333, ये कंटिन्यूसली चलता रहता है. और आपको एक नई चीज मैं बताता हूं, जो नंबर रिपीट करता है ना उसके ऊपर हम बार लगा देते हैं. एग्री? सो ये एग्जाम्पल है नॉन टर्मिनेटिंग, यानी कि एंड नहीं होता. सो अब मैं आपको एक बड़ा ट्रिक बताऊंगा इस वीडियो के एंड में. ट्रिक ये है कि सबसे पहले एक क्वेश्चन बताता हूं और उसके बाद ट्रिक बताता हूं. हमसे कह रहे हैं एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग एज ए डेसिमल बनाइए. देखिए डेसिमल बनाने का ट्रिक क्या है कि अगर आपका डिनोमिनेटर ये 10 बन जाए, 100 बन जाए, ये 1000 बन जाए, बड़ा इजी है. आप बोलो सर कैसे, कि भाई 15 के नीचे अगर 100 होता ना तो 2 0 है 100 में, तो 2 डिजिट के बाद डेसिमल लग जाता. तो मैं इसको 10 100 बनाता हूं. 10 तो बन नहीं सकता, लेकिन 100 बन सकता है. 100 कैसे बन सकता है? मुझे ना 25 4 जा 100 होता है, तो मैं 25 से ऊपर नीचे मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा. ये मैंने मल्टीप्लाई क्यों किया है? नीचे 100 बनाने के लिए. नीचे 100 बन गया और 15 इंटू ये मैंने करा तो यहां पे मेरा 375 आया. 2 0 है तो 2 डिजिट छोड़ के डेसिमल आ जाएगा 3.75. आई होप दिस यू हैव ऑलरेडी डन इन डेसिमल चैप्टर. बट द क्वेश्चन अराइज होता है कि सर 7 जो है ना वो तो कभी नहीं बनेगा, वो तो 100 भी नहीं बन सकता, 10 भी नहीं बन सकता. इन दैट केस व्हाट टू डू? आपको क्या करना है, 1 को 7 से डिवाइड करना है. कैसे? देखिए 1 स्मॉलर नंबर है, 0 आ गया, यहां डेसिमल लगाया, इधर लगाया, 10 हो गया, 7 1 जा, यहां से 3 आया,
फिर एक जीरो और नीचे उतारा, 7 4 28, फिर यहां 2 आया, एक जीरो डेसिमल के बाद जीरो हम कितने भी लिख सकते हैं, 2 आया, 7 2 जा, ये आ गया हमारा 14 6 है, ये कंटिन्यू है। लेकिन मुझे तो अगर 3 डेसिमल चाहिए तो मेरा आंसर यहां पे 3 डेसिमल तक आ गया। अब क्वेश्चन अराइज ये होता है कि सर ये आपने आगे क्यों नहीं लिखा, कैसे पता लगेगा कि कोई टर्मिनेट करेगा या नहीं करेगा, तो मैं एक ट्रिक बताता हूं। आई होप ये आप डेसिमल एक्सप्लेनेशन कर लोगे, डिवीजन से करना पड़ेगा आपको, करेक्ट। एंड द लास्ट वन इज कि ट्रिक बात करता हूं, जिसकी मैं आपको कह रहा था कि ट्रिक क्या है। देखिए ये क्वेश्चन हमारे एक्सरसाइज का लास्ट है, कहते हैं 5 रेशनल नंबर लिखिए जो टर्मिनेटिंग हो। तो टर्मिनेट होने की कंडीशन बताता हूं, अगर डिनोमिनेटर में, इफ डिनोमिनेटर है वो इट इज ए मल्टीपल ऑफ 2 और मल्टीपल ऑफ 5 और बोथ, देन डेफिनेटली जो रेशनल नंबर है ना वो टर्मिनेट करेगा। सर एग्जांपल से समझाइए, देखिए 7/8 है ना, ये 2 का मल्टीपल है 8, अगर ये 2 का मल्टीपल है तो जब भी मैं इसको डिवाइड करूंगा, 7 को 8 से डिवाइड करूंगा, जो आंसर आएगा वो टर्मिनेटिंग आएगा। सो मैं यहां पे लिख देता हूं टर्मिनेटिंग डेसिमल आएगा, राइट। सो हमसे पूछा था रेशनल नंबर लिखिए जो टर्मिनेटिंग हो, तो मेरा तो पहला आंसर 7/8 हो गया, ठीक है। फिर मैं दूसरा लिख सकता हूं कि भाई 5/2, 2 का मल्टीपल होना चाहिए। फिर मैंने लिखा 5 का भी मल्टीपल टर्मिनेट करेगा, इस केस में आप करोगे तो आप डिवाइड करके देख लीजिए, इसका भी टर्मिनेटिंग होगा जो भी डेसिमल होगा, राइट। तो हमसे ये पूछा तो मैं यहां पे भी एग्जांपल लिखता हूं, ये 5 का मल्टीपल है, अगर 2b का मल्टीपल भी हो और 5 का मल्टीपल भी हो, उस केस में भी डेफिनेटली आंसर जो है वो टर्मिनेटिंग आएगा। आप इसको डिवाइड करके देखेंगे कैलकुलेटर से, उसमें आप चेक कर लोगे। सो मैं आई कैन राइट एनी नंबर, मैंने 7/2 लिख दिया, मैंने यहां पे 6/5 लिख दिया, 5 ही पूछे थे, मुझे जो कंडीशन बतानी थी ना कि डिनोमिनेटर जो है ना उसमें या तो 2 हो या 5 हो या दोनों हो तो चलेगा और डेफिनेटली टर्मिनेटिंग आएगा। आई होप दिस इज क्लियर टू यू एंड दिस इज योर होमवर्क। हमसे कह रहा है कन्वर्ट दिस इनटू सिंपलेस्ट फॉर्म, ओनली वन आई विल डू फॉर यू, 0.6 ये जो डेसिमल है ना इसकी जगह पे 1 आएगा और 2 डिजिट है तो 2 जीरो आएगा, यानी कि ये बन जाएगा 16/100, एग्री। अब इसको लोवेस्ट फॉर्म में करना है तो मैं डिवाइड करूंगा, ऊपर भी 4 से करूंगा क्योंकि डिविजिबल और नीचे भी 4 से, सेम नंबर से होना चाहिए, ये हो जाएगा 4/25। सो दिस इज इन सिंपलेस्ट फॉर्म, आई होप दिस इज क्लियर टू यू। सो दिस इज योर आंसर, रिमेनिंग क्वेश्चंस आर योर होमवर्क। आई होप ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, थैंक यू वेरी मच।